आज मैं आया हूँ वैलेंटाइन पे और अभी तक मेरा जो है ऑर्डर नहीं लगा। इंतज़ार हो रहा है, टाइम कम है। जस्ट एक पीस का इतना इंतज़ार मुझे समझ नहीं आ रही थी। पीस का भी इतना इंतज़ार करना पड़ता है। तो जैसे मैंने सोचा, मैंने कहा कहीं दूर ना जाऊँ, अपने इधर ही खा पी लें कुछ। आजा आजा आजा, कब आएगा? इंतजार कर रहा हूँ, इंतजार किसका इंतजार कर रहा हूँ? प्लीज क्या है? कब आएगा? ये क्या जा रहा है मेरे पीछे? तो धुआं धुआं डालता हुआ ये मुझे तरसा रहे हैं। ले आओ, ले आओ। पता है मैं भूखा हूँ। मैं अपने मुंह से ही मान रहा हूँ कि मैं भूखा हूँ। एक मुर्गे का एक साइड का एक लेग जो है उसका मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। बताओ। मैं भूखा हूँ, भूखा हूँ। खाली पेट में रख गए हैं। पीस कब आएगा यार? ये देखें, इंतज़ार की घड़ी ख़त्म हुई। ये है खट्टी चटनी, ये है रायता और ये पीस। चलो बिस्मिल्लाह करें। आई एम डन। कुछ भी नहीं छोड़ा। ये चटनी मज़े की थी। अब बस बोतल आ जाए तो फिर निकलते हैं। बोतल ले आ यार, बोतल ले आ। जब खाना खा लिया हो ना तो बोतल के बगैर सुकून नहीं आता। अब ये पता नहीं तीसरी बार तो मैंने कहा है बोतल ले आ। थैंक यू, शुक्र है आ गई बोतल। अब डिनर कंप्लीट हो गया।